क्या तुमने सोचा जब भी हमें छींक आती है तो हमारी आंखें बंद क्यों हो जाती है? इसका क्या लेना देना है इसके साथ? पहले ये समझो कि हमें छींक आती ही क्यों है। जब भी हमारे नाक में कुछ ऐसे पार्टिकल्स जैसे डस्ट, परफ्यूम वगैरह घुस जाते हैं तो नाक में डांस करने लगते हैं और नाक में इरिटेशन करते हैं। तो दिमाग के पास सिग्नल जाता है और दिमाग बोलता है कि भैया ये पार्टिकल शरीर को नुकसान पहुंचा सकते हैं, तो उन्हें फटाफट बाहर निकाल दो। तभी हमें जोर से छींक आती है ताकि वो गंदे पार्टिकल्स बाहर निकल जाए। पता है छींक एक बार आए तो चलता है, लेकिन ये तो आती ही रहती है, रुकती नहीं। खैर, छींक आते वक्त हमारी आंखें इसलिए बंद हो जाती है क्योंकि वो गंदे पार्टिकल्स हमारी नाक से अभी अभी बाहर निकले हैं, वो हमारी आंखों में ना चले जाए। इसीलिए हमें छींक इतनी प्रेशर से आती है कि हमारी आंखें बंद हो जाती है।